चीन के पास 231 बॉम्बर है, लेकिन भारत के पास एक भी नहीं है। भारत Su-30 MKI को मॉडिफाई करके बॉम्बर की तरह यूज करना चाहता है। भारत Su-30 MKI से ब्रह्मोस मिसाइल को लॉन्च कर रहा है, लेकिन भारत को बॉम्बर चाहिए। उसी के लिए भारत रशियन T-160M व्हाइट स्वान पे इंटरेस्ट दिखा रहा है। यह सुपरसोनिक बॉम्बर एक बार में 40 टन बम लेकर उड़ान भरता है, जबकि Su-30 MKI मात्र 8 टन लेकर उड़ान भर सकता है। लेकिन भारत को बॉम्बर फ्लीट बनाने से पहले इंफ्रास्ट्रक्चर और एयर क्रू के ट्रेनिंग पर बहुत पैसा खर्च करना होगा।